दोस्तों 3 ऐसे अजीब से जानवर जिनका सब कुछ ही सफेद है। जी हाँ, वो भी बाल। और लास्ट वाला तो आप पहली बार देखोगे। सही में सबसे पहले व्हाइट एलिगेटर, जिसे हम सफेद मगरमच्छ भी कह सकते हैं। इस मगरमच्छ को आज तक तो आपने ज्यादातर काले रंग में ही देखा होगा, पर कुछ एलिगेटर इतने रेयर होते हैं कि उनका रंग बिल्कुल ही सफेद होता है और तो और उनकी आंखें भी पिंक कलर की होती है। नेक्स्ट है व्हाइट कंगारू। जी हाँ, एक कंगारू, वो भी व्हाइट कलर का। ये कंगारू बिल्कुल ही ऊपर से नीचे तक पूरा सफेद रंग का है, जिसकी वजह से इसकी कीमत भी बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। अब मुझसे ये मत पूछना कि आपको इसकी कीमत कैसे पता। नेक्स्ट है व्हाइट स्क्विरल। जी हाँ, ये छोटा सा गिलहरी, वो भी व्हाइट कलर का। इस गिलहरी की प्रजाति इतनी कम हो चुकी है कि ये अभी विलुप्त होने की कगार पर है। तो क्या आपने भारत में कभी सफेद गिलहरी देखी है?